सो इधर आकुप्रेशर कौन कौन मास्टर्स कोई सीख क्या अर्लियर यू हैव ऑलरेडी नॉलेज अबाउट आकुप्रेशर मेरा मित्रों। यस। ओके। गुड। राइट। ओके। ये आकुप्रेशर इज द साइंस। ओके। ये आकुप्रेशर का पार्ट ऑफ आवर आयुर्वेदा ओनली द 5000 years back itself. Okay. So a acupressure Ayurveda part of Ayurveda, but it has gone to China, right? India ये इंडिया सिस्टम है। बहुत इंडिया सिस्टम प्राचीन ओल्ड सिस्टम है, पुरातन सिस्टम। बट इधर आकुप्रेशर थोड़ा उतना प्रसिद्ध नहीं किया, बट इंडिया से चाइना हो गया, चाइना चाइना गया, चाइना में बहुत पॉपुलर हो गया। चाइना में वो रिसर्च अच्छा रिसर्च किया, बहुत बहुत रिसर्च के बाद वो टोटल दुनिया को वो परिचय करा, तो टोटल दुनिया को वो लीड करता है, ये आकुप्रेशर में वो लीड करता है अभी। सो आज भी आप ये आकुप्रेशर ज्ञान सभी दुनिया में मिलता है। सो ऐसा ये आकुप्रेशर ज्ञान हमको भी इंडिया में बहुत अवेलेबिलिटी है मेरा मित्रों। सो आकुप्रेशर क्या करता है? आकुप्रेशर एक सिंपल एंड वेरी गुड सिस्टम, वेरी इफेक्टिव सिस्टम हमारा बॉडी में। ऑलरेडी हमको सभी वी आर ऑल मास्टर्स, मेडिटेशन मास्टर्स, हम ध्यानी है, ध्यानी। हम ध्यान करता है। ध्यान में हम सभी को मालूम है, हम डीप मेडिटेशन चलाए तो हमको ब्रह्म से ये विश्व में प्राण शक्ति, विश्व कॉस्मिक एनर्जी, बहुत कॉस्मिक एनर्जी अंदर जाता है। हमारा अंदर हमारा बॉडी में, शरीर में ऑलमोस्ट 72,000 टू 3 lakhs नाडीज है, एनर्जी चैनल्स है मेरा मित्रों। इसमें प्रधान प्रधान नाडीज 14 है। उसका नाम आकुप्रेशर, आकुप्रेशर भाषा में वो बोलता है मेरिडियन का बोलता है, मेरिडियन। ये 14 मेरिडियंस है हमारा बॉडी में कितना? 14 मेरिडियंस है। ये मेरिडियन के ईच मेरिडियन फ्रॉम द टॉप ऑफ द हेड टू टिल द टो लास्ट द, अब हमारा फुट है ना, फुट के साथ कंप्लीट एक मेरिडियन में एक चैनल है, एक चैनल, ये पाइप है, ये एनर्जी पाइप्स है। सो ये तरफ ये टोटल 14 चैनल्स है। ऑन ईच चैनल आपको देखता है तो डीपर से देखता है तो ईच चैनल में सो मेनी पॉइंट्स है। वो पॉइंट्स का नाम हम बोलता है एनर्जी सेंटर बोलता है। ये एनर्जी सेंटर्स में भी कितने एनर्जी सेंटर्स है? 14 मेरिडियन चैनल्स है। आपको थोड़ा थोड़ा ज्ञान देता है। बाद में आप बहुत रीडिंग करो, आप स्वाध्याय करो। आपको प्रेजर बुक्स है, कोई भी सॉफ्ट कप है तो हम आपको भेजता है। सभी इंग्लिश में अवेलेबल है, हमारा पास इंग्लिश में है। आई विल शेयर विद यू, गो थ्रू ऑल दैट। On each meridian, Mera Mitrom, there are energy centers. That means center points, like energy points. So this entire 14 meridians के साथ मिल करके 1236 एनर्जी सेंटर्स है। 1236 एनर्जी सेंटर्स। एनर्जी सेंटर क्या है? एक एनर्जी सेंटर से अगेन सब नाड़ीज है। ये नाडीज क्या करता है? एनर्जी सेंटर से एनर्जी, ये विश्वमय प्राण शक्ति है ना, प्राण शक्ति लेके विद विद आर्गन, डिफरेंट डिफरेंट आर्गन्स को सप्लाई करता है। ओके। एक एनर्जी सेंटर से बहुत आर्गन्स कनेक्ट होता है। वो उसका नाम सेंटर, सेंटर का नाम हम आध्यात्मिक भाषा में बोलता है चक्र। ओके, चक्र बोलता है ना। चक्र मीन्स एनर्जी सेंटर ओनली। ये सभी लैंग्वेज हम क्या क्या हम डिस्कस करता है, ये प्राणमय कोश के बारे में। ये प्राणमय कोश, ये अन्नमय कोश नहीं है, ये फिजिकल बॉडी नहीं है। क्या क्या हम आपका साथ डिस्कस करता है। आकुप्रेशर भी है, आकुप्रेशर, आकुपंचर, बर्मा थेरेपी, एंड उसके साथ ये हम ध्यान करता है ना। ध्यान में सभी कौन किधर डील करता है? सभी
आपका प्राणमय कोश के साथ डील करता है। ये फिजिकल बॉडी नहीं, फिजिकल बॉडी को कौन कौन ये सिस्टम में काम करता है? एलोपैथी काम करता है, आयुर्वेदिक काम करता है ना? आयुर्वेदिक, एलोपैथी, ये सभी। सो सम एक्सटेंट होम्योपैथी भी काम करता है, नेचुरोपैथी भी काम करता है। बट ये आकुप्रेशर, आकुपंचर, बर्मा थेरेपी, ध्यान, ये सभी प्राणमय कोश में काम करता है। देखो, सो ये ऐसा ऐसा अंडरस्टैंड करना, ये सभी सभी सिस्टम्स है। एक एक सिस्टम को एक एक प्रसिद्धि है, एक एक एक्सपर्टेज है। ओके, सो डिपेंड्स अपॉन सिस्टम। आप आयुर्वेद यूज करता है तो क्या करता है? आयुर्वेद में ये प्राणमय कोश को टच नहीं करा। आयुर्वेद में विविध विविध अंग है, डिफरेंट डिफरेंट अंग है। ओके, आपको बोला ना मर्मा थेरापी भी आयुर्वेद में आया, आयुर्वेद से आया। बट आयुर्वेद एज सच, व्हाई इट इज पॉपुलर? आयुर्वेद हमारा बॉडी में वात पित्त कफ, ये तीनों दोषों को करेक्ट करता है, बैलेंस करता है। वात पित्त कफ, ये वात पित्त कफ में थोड़ा इनबैलेंस होता है तो आपको बीमार आता है ना? आपको हेल्थ खराब होता है। सो ऐसा भी, तो ये वात पित्त कफ, वात पित्त कफ मीन्स क्या क्या? उसमें उसमें क्या है? उसमें आपका पंच महाभूत है, महापंचभूत ना? पंचभूत, पंचभूत, ये पंचभूत है ना, नेचर नेचर 5 एलिमेंट्स, वो नेचर 5 एलिमेंट्स है। उसमें थोड़ा इम्बैलेंस होता है तो वाटर ज्यादा हुआ है, एयर ज्यादा हुआ है, और स्पेस ज्यादा हो गया, और फायर, हमारा जठराग्नि ज्यादा हुआ है। कोई भी ज्यादा होता है तो, कम होता है तो, बहुत कम होता है, बहुत ज्यादा होता है तो डेफिनेटली आपको बीमारी आता है। ये बैलेंस में रहना, कितना चाहिए उतना रहना, राइट? सो ये है, यही है आयुर्वेद का। लाइक दिस मेरा मित्रों, अभी आपको प्रेशर, इसमें क्या हो गया? 1236 एनर्जी सेंटर्स में, प्रधान एनर्जी सेंटर्स हम बोलता है 110 सेंटर्स है। ये 110 सेंटर्स में अगेन 7 इंपॉर्टेंट सेंटर्स बोलता है, 7 चक्रस बोलता है ना? हमारा बॉडी में क्या बोलता है हम? 7 चक्रस है बोलता है ना? समटाइम्स वी से 12 चक्रस आल्सो। यस, 12 चक्रस भी है हमारा बॉडी में। नॉट ओनली 7 चक्रस, 12 चक्रस भी है। चक्रा मीन्स नथिंग बट एनर्जी सेंटर, लाइक इट्स ए व्हर्लपूल, व्हर्लपूल। उधर क्या होता है? एनर्जी रोटेट करता है, कंटिन्यूसली रोटेट करता है। वो सेंटर से विद विद अंग को, डिफरेंट डिफरेंट अंग को ये शक्ति प्रसार होता है। दैट्स ऑल, दैट इज कॉल्ड चक्रा, दैट इज कॉल्ड एनर्जी सेंटर मेरा मित्रों। आप ये अंडरस्टैंड करना, अच्छा अंडरस्टैंड करना। ओके, सो उसके बाद हम टॉपिक में चलता है। आज का टॉपिक क्या है? सो सो इसमें क्या होता है? अकुप्रेशर में ये विश्व शक्ति, ये प्राणमय शक्ति क्या क्या हमारा अंदर आता है ना, वो अच्छा नहीं, वो एक एक अंग को ये प्रसार नहीं होता है। सपोज एनर्जी डजंट फ्लो टू वन पर्टिकुलर ऑर्गन, प्रॉपरली फ्लो नहीं करता है एक अंग को, ऑर्गन को, वो ऑर्गन और अंग बीमारी आता है उसके। सिंपल, ये प्राण शक्ति नहीं चलता है, प्राण शक्ति अच्छा प्रसार नहीं करता है, उसके लिए बीमार आता है। दैट इज वेरी सिंपल। सो देन क्या करता हम आकुप्रेशर में? क्या करता है? वो पॉइंट्स हमारा हाथ में है, दोनों पीठ पीठ में है, ये दोनों ईयर्स में है, राइट? आपको बैक पेन में है, बैकबोन में है। ये सभी पॉइंट्स को किसका पॉइंट ऑपरेट करता है तो किसका ऑर्गन एक्टिवेट करता है? इसका पॉइंट हमारा, देखो ये हाथ में भी पॉइंट्स है, ये हाथ में भी पॉइंट्स है, सभी पॉइंट्स को, तो बहुत पॉइंट्स है इसमें। हम सपोज ये पॉइंट अच्छा प्रेस करता है तो ये स्टमक एक्टिवेट होता है ना? ये पॉइंट अच्छा से हम एक्टिवेट करता है तो स्टमक एक्टिवेट होता है। ये पॉइंट अच्छा से एक्टिवेट करता है तो ब्रेन एक्टिवेट होता है। इधर हमको पीनियल ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड, पीनियल ग्लैंड, वो दोनों ग्लैंड्स इधर है, कनेक्शन है। तो पीनियल ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड हमारा ब्रेन में है, बट उसका कनेक्टिविटी इधर देता है। ये समथिंग लाइक स्विच बोर्ड्स मेरा मित्रों, ये आर स्विच बोर्ड्स, है ना? सो हमारा स्विच बोर्ड किधर रहता है? हमारे घर में स्विच बोर्ड दूसरा जगह है, सो और लाइट दूसरा जगह रहता है। सो स्विच बोर्ड में स्विच ऑन करता है तो वो लाइट ऑन ऑन होता है। कैसा? देर कनेक्टिविटी, ये वायरिंग है अंदर में।
है ना। सो सेम वे हमारा वो दोनों हाथ ये स्विच बोर्ड्स है, इधर स्विचेस है, सभी स्विचेस। ये स्विच, अच्छा स्विच ये प्रेस होता है तो, अच्छा से प्रेस करता है तो ये स्विच ऑपरेट होता है तो इधर पीनियल ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड बहुत एक्टिवेट होता है ब्रेन में। हमारा ब्रेन फंक्शन अच्छा होता है, बहुत अच्छा होता है। हमको बीमारी, कोई बीमारी नहीं आता है। सो दिस इज कॉल्ड आकुप्रेशर साइंस मेरा मित्रों। ओके। सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड टुडेस तीन डिसीजेस को आप लेता है, तीन डिसीजेस को, उसको क्या क्या पॉइंट्स हम ऑपरेट करना, कैसा करना, उसके उसके लिए। सो उसके ये पॉइंट्स अच्छा ऑपरेट करता है तो हमको बीमारी दूर होता है। क्या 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 बीमारी से हम क्या क्या व्याधि को डिस्कस करते हैं आज? कोल्ड, सर्दी, कॉफ, सांसी, थर्ड वन साइनसाइटिस, साइनसाइटिस। आप इंग्लिश में कोल्ड कॉफ साइनस। ओके, राइट। सो मेरा मित्रों, ये कोल्ड, कोल्ड कैसा आता है, क्यों आता है? ये कोल्ड है, कोल्ड मीन्स लाइक सर्दी, हमारा ये रेस्पिरेटरी, अपर रेस्पिरेटरी का प्रॉब्लम है। ओके। ये मोस्टली वायरस से आता है, ज्यादा वायरस हम हमारा मुंह से, लाइक फ्रॉम नो, इनसाइड इनसाइड नोज से अंदर जाता है। ओके। उसके लिए ये वायरल इन्फेक्शन से ये रेस्पिरेटरी, अपर रेस्पिरेटरी को इन्फेक्शन आता है, उसके लिए ये कोल्ड आता है, सर्दी आता है हमारा देख में। ये तरफ होता है। इसका सिम्टम्स क्या है? रनिंग नोस है ना, रनिंग नोस होता है, कॉफ होता है, ये गला में थोड़ा लाइक खराब होता है, गला खराब होता है। सो ये तरफ आता है। फीवर भी आता है ना, फीवर भी आता है समटाइम्स। सो दिस इज द कॉमन कोल्ड। ये कॉमन कोल्ड को क्या होता है, हमारा ह्यूमन बीइंग्स में हमारा मानव मानव जाति में एक कॉमन कोल्ड कोल्ड ज्यादा ज्यादा होता है। अडल्ट्स को सो एक ईयर में 3 to 4 टाइम्स आता है। चिल्ड्रन को 6 to 12 टाइम्स आता है ये वायरस, ये वायरल कोल्ड, है ना। सो हम नेचुरली, दिस द नेचुरल ट्रेंड। इसके लिए सो ये वायरस से हम प्रोटेक्ट करने के क्या करना, हमारा इम्यून सिस्टम को बढ़ना चाहिए, इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन करना चाहिए, है ना। सो आप इम्यून सिस्टम को अच्छा स्ट्रेंथन करता है तो आपको कोल्ड कॉफ ये दोनों को आप उससे प्रोटेक्ट कर सकता है। आपको इम्यून सिस्टम अच्छा होता है तो ये वायरस भी आप प्रिवेंट करता है मेरा मित्रों। वायरस, हमारा हमारा नोस में थाउजेंड्स ऑफ वायरस है ना, थाउजेंड्स ऑफ वायरस है ये नोस में। बट आपको कोई भी आपको कोई पेन नहीं देता है, कोई डिसीज भी नहीं देता है। क्यों? आपका इम्यून सिस्टम ज्यादा है। आपका इम्यून सिस्टम बाय एनी चांस वो कम होता है तो ये वायरस आपका बॉडी में फाइट करता है, आपका बॉडी को बीमारी देता है। दिस इज वेरी सिंपल फिनोमिना, सिंपल फॉर्मूला। ओके। सो आपका क्या कर आप क्या करना है? सपोज हमारा देश को आर्मी है, आर्मी अच्छा होता है तो सो वे दूसरा कंट्री से कोई भी एनिमी अंदर नहीं आता है। हमारा आर्मी थोड़ा पावर, थोड़ा पावर कम होता है तो उसके साथ अच्छा टेक्नोलॉजी नहीं आता है तो दूसरा कंट्री से मिलिटेंट्स सो कोई भी हमारा देश में एंटर होता है, सो बहुत डैमेज भी करता है ना। ये सेम सेम फिनोमिना इधर। हमारा हमारा इम्यून सिस्टम है, हमारा सैनिक, हमारा इम्यून सिस्टम है, हमारा प्रतिरक्षा व्यवस्था, वो रक्षण करता है। सो वो प्रतिरक्षा व्यवस्था, वो आपका सैनिक, आपका सैनिक स्ट्रांग नहीं है तो, स्ट्रेंथ नहीं है तो आपको वायरस, आपका बॉडी के ऊपर, आपका बॉडी में बहुत बीमारी देता है। दिस वेरी वेरी सिंपल थिंग, यू नीड टू अंडरस्टैंड इट। ओके। नाउ मेरा मित्रों, इधर सो क्या क्या पॉइंट्स हमारा पास है, वो प्रेस करता है तो अच्छा रिजल्ट्स आता है। जस्ट 2 to 3 days टाइम, इफ यू प्रेस दीज पॉइंट्स व्हाट आई एम टेलिंग यू फॉर कोल्ड एंड कफ, आपका कोल्ड कफ दैट इज आपका सर्दी, आपका खांसी, बहुत में बहुत सा रिजल्ट होता है, साल होता है। ओके, लेट अस सी दैट। आपको दिखाता है, सो ये पॉइंट्स को अच्छा अच्छा से नोट करो। राइट।
देखो, है ना, इधर क्या होता है, ये पॉइंट है ना, ये पॉइंट एंड्स ऑल फोर, 1 2 3 4, इधर ये पॉइंट है। अच्छा, इधर ये तरफ प्रेस करो, 5 सेकेंड्स होल्ड करो, रिलीज, 5 सेकेंड्स होल्ड करो, रिलीज, like this 10 to 15 times for one finger. Next go here, प्रेस करो, रिलीज करो, प्रेस करो, 5 सेकेंड्स। आप उधर प्रेशर प्रेशर रख दीजिए, 5 सेकेंड्स इसके इस तरफ, बाद में लीव करो, लाइक दिस, एवरी फिंगर का 15 टाइम्स, ओके, 10 to 15 टाइम्स मिनिमम, मॉर्निंग आफ्टरनून इवनिंग। इफ यू डू दिस 4 फिंगर्स को, मेरे मित्रों 4 फिंगर्स को आप करता है तो कोल्ड कॉफ वो दोनों भी सॉल्व होता है। ओके, ये करने के बाद और एक पॉइंट है इधर, और एक पॉइंट देखो, ये लिम्प ग्लैंड पॉइंट है। कैसा, ये लिम्प ग्लैंड पॉइंट किधर है, कैसा आइडेंटिफाई करता है, देखो, इधर ये रिस्ट है ना, रिस्ट लाइन, 2 फिंगर्स, आपका आपका फिंगर्स 2 फिंगर्स इधर मेजर करो, 2 फिंगर्स के बाद एक पॉइंट सेंटर में है। ये सेंटर कैसा आइडेंटिफाई करता है, ये आपका मिडिल फिंगर है ना, मिडिल फिंगर से एक लाइन डालो, ये लाइक स्ट्रेट डालो, इधर इधर आता है, ये 2 फिंगर के बाद में वो पॉइंट आइडेंटिफाई करना। ये पॉइंट क्या है, लिम्प ग्लैंड पॉइंट है। मेरा मित्रों, ये 4 पॉइंट्स को प्रेशर करने के बाद इधर 15 टाइम्स, ओके, प्रेस लाइक दिस, रिलीज, प्रेस लाइक दिस, रिलीज। सो अब देखो, ये फिंगर को भी 90 डिग्रीज में रखना, 90 डिग्रीज, नॉट लाइक दिस, नॉट लाइक दिस, ओके, लाइक दिस, यस, प्रेस, 5 सेकेंड्स के लिए रखो देर, जस्ट कीप देर, टेक आउट, कीप इट अगेन, और एक बार लाइक दिस 10 15 टाइम्स। सो दिस इज द सॉल्यूशन फॉर कोल्ड एंड कफ, 3 डेज, 3 to 4 डेज फिनिश। सो आपका दोनों भी सॉल्व होता है। उसके बाद आपको थोड़ा ये काफ कोल्ड टाइम क्या होता है, ये गला थोड़ा खराब होता है, गला में क्या आता है, पेन आता है, सोर थ्रोट, है ना, सोर थ्रोट आता है ना, उसका टाइम पर क्या करना, देखो, ये दोनों, ये पॉइंट्स, व्हाट आर द पॉइंट्स आई शोन यू, बोथ द हैंड्स, ओके, दोनों हाथ को करना, नॉट ओनली वन हैंड, दोनों दोनों हाथ को सेम, इधर इधर, ये 4 पॉइंट्स इधर भी है, ये 4 पॉइंट इधर है, दोनों हैंड्स को करना, ओके, नंबर 1। नंबर 2, आपको सोर थ्रोट आता है तो आप क्या कर सकते हैं, देखो, इधर ये मिडिल फिंगर है ना, मिडिल फिंगर में ये पॉइंट्स देखो, अच्छा अच्छे से दिखाना, ओके, 1 2 3, दैट मीन्स ये नेल है ना, नेल के इधर राउंड, ओके, प्रेस करो, प्रेस करो लाइक दिस, ओके, अच्छे से 10 to 15 टाइम्स, 10 to, नाउ इफ यू हैव एनीबडी हैव सोर थ्रोट, प्लीज डू दिस, अच्छे से प्रेस करो, प्रेस करो, ओके, आपको गाला में कोई भी पेन है तो वो सॉल्व करता है। सो दोनों हैंड में सेम पॉइंट्स, ओके, ये मिडिल फिंगर, राइट। सो यही है आपका सॉल्यूशन कोल्ड कफ को आकुप्रेशर में। बट थोड़ा होम रेमेडीज भी देता है, आप नोट कर दीजिए, ओके। व्हाट आर द होम रेमेडीज, मेरा मित्रों, आपका कोल्ड और कोल्ड कफ आता है तो लुक वार्म वाटर, ओके, वार्म वाटर, है ना, बॉइल्ड वाटर, लुक वार्म वाटर बोलता है। ये लुक वार्म वाटर आप क्या करना, रेगुलर इंटरवल्स, एवरी 1 आवर, एक एक स्मॉल स्मॉल ग्लास, थोड़ा, सो लिटिल ग्लास वाटर, वार्म वाटर आप पीना है तो डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम ज़्यादा फास्ट रिलीव करता है, ओके, नंबर 1। नंबर 2, आप 21 डेज को, काफ कोल्ड आता है तो 21 डेज को कंप्लीटली आप शुगर बंद करना, नो शुगर। क्यों क्यों बंद करना, मेरा मित्रों, आपका वायरस बैक्टीरिया शुगर, हम शुगर लेता है तो शुगर अच्छा फूड, वो वायरस बैक्टीरिया को अच्छा फूड होता है, शुगर, वॉट एवर वी टेक, ये ये कोई भी वायरस बैक्टीरिया हमारा अंदर में है उसको अच्छा फूड है शुगर, उसके लिए ये वायरस बैक्टीरिया ज़्यादा होता है, आप शुगर लेता है तो आपको इन्फेक्शन कम नहीं होगा,
आपको इन्फेक्शन कम नहीं होगा। दैट इज द प्रॉब्लम। ओके, शुगर बंद करना। नेक्स्ट, सो अनदर थिंग, नाइट आप स्लीप के नींद के पहले क्या कर सकता है, A2 घी ले। A2 घी, A2 घी है ना, सो देसी का घी, वो ले। इधर अच्छा अप्लाई करो, ये थ्रोट में अप्लाई करो। अप्लाई करता है तो कोई भी ये शोर थ्रोट है, सो थोड़ा थोड़ा ये थ्रोट में गाला में प्रॉब्लम है, वो सॉल्व होता है। ओके, दैट्स आल्सो वन थिंग। सो अदर एक पॉइंट है, आप 8 जिंजर टी, ये क्या होता है, ऑलमोस्ट ये ड्राई कफ कोल्ड को अच्छा काम करता है, 8 जिंजर टी। ओके, सो जिंजर से टी करो, लुकवार्म वाटर, उसके साथ उसके साथ लुकवार्म वाटर, लाइट लाइट हॉट वाटर। ओके, सो ये दोनों अच्छा काम करता है। इसके बाद सो विटामिन सी फूड्स ज़्यादा लेना, ये टाइम पर कोल्ड कॉफ टाइम पर विटामिन सी फूड्स ज़्यादा लेना। व्हाट आर द विटामिन सी फूड्स? पपाया, सिट्रस फूड्स, एप्पल्स, राइट, ये ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स, ऑल दिस थिंग्स। लेमन, लेमन वाटर भी अच्छा काम करता है, लेमन वाटर भी आपको अच्छा काम करता है। उसके बाद आप इनहेलेशन करो। क्या करना? सो ये वाटर वाटर ले, वो हॉट हॉट वाटर में थोड़ा थोड़ा टर्मरिक पाउडर डालो, टर्मरिक पाउडर डालो। सो उससे क्या क्या फ्यूम आता है ना, ये स्मोक आता है ना, सो वो इनहेलेशन, इनहेलेशन दैट मीन्स ये स्टीम इनहेलेशन बोलता है ना, स्टीम इनहेलेशन। आप एक ब्लैंकेट भी कवर करो हेड हेड के ऊपर, सो अच्छा ले वो स्टीम लेता है तो भी आपका पूरा नॉजल्स क्लियर होता है, पूरा नॉजल चैनल्स, ये रेस्पिरेटरी चैनल्स भी क्लियर होता है। ओके, दिस आल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मेरा मित्रों, अनदर रीजन है, आपको ज्यादा टायरसम होता है तो, आपका स्लीप नींद नहीं आता है तो, है ना, सो ये स्ट्रेस ज्यादा होता है तो, स्ट्रेस भी ज्यादा होता है ना समटाइम्स, स्ट्रेस ज्यादा होता है तो अनहेल्थी फूड आप लेता है तो, अनहेल्थी फूड आप लेता है तो डेफिनेटली आपको कोल्ड आने के चांसेस है। ये कंडीशंस आप अवॉइड करना लाइफ में। ज्यादा ज्यादा टेंशन नहीं लेना, नींद, अच्छा नींद चाहिए, अच्छा नींद होना। सो उसके बाद ये ज़्यादा टायरसम नहीं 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 होना। सो ये भी इम्पोर्टेंट कंडीशन है। फूड भी अच्छा फूड लेना, अनहेल्थी फूड नहीं चाहिए, नहीं लेना। सो अनहेल्थी फूड लेता है तो भी आपको कोल्ड कॉफ आने के ज़्यादा चांसेस है। सो ये वाला, सो दिस आर दी बेस्ट सॉल्यूशंस मेरा मित्रों, फॉर योर स्पेशली कोल्ड कॉफ। सो उसके बाद हम ये बारे में थोड़ा बात करना, और एक 5 मिनट्स को हम ये टॉपिक को सो कंप्लीट होता है। मेरा मित्रों, ये साइनस क्या है? साइनस, साइनस है हमारा ये इन्फ्लेमेशन। हमको पैरानासल साइनसिस होता है ना, पैरानासल, ये नासल से इधर स्प्रेड होता है। देखो, ये नासल से कनेक्शन थ्रोट में है, नासल से कनेक्शन किधर है? थ्रोट में, थ्रोट के कनेक्ट होता है। ये पैरानासल चैनल्स है ना, सो उधर इन्फेक्शन होता है, उधर इन्फेक्शन होता है तो आपको साइनस गारंटी आता है। ये भी वायरल इन्फेक्शन है, मोस्ट ऑफ द साइनसिस आर वायरल इन्फेक्शन। आप ये रिमेम्बर करना। और एक बात, ये तरफ इन्फेक्शन मिनिमम 10 डेज लेता है क्यूर करने के, 10 डेज लेता है। सो उसके लिए मेरा मित्रों, हमको ये सभी ये नोज से थोड़ा चैनल्स है, वो डायरेक्टली थ्रोट को कनेक्ट करता है। कोई भी म्यूकस आता है तो डायरेक्टली इट विल गो फ्रॉम दिस चैनल टू दी थ्रोट, है ना। सो समटाइम्स वो तरफ होता है। सो उसके लिए हम क्या करना, ये कोई भी ये कोल्ड कंडीशंस है ना, ज़्यादा कोल्ड कंडीशंस है तो, ज़्यादा कोल्ड कंडीशंस है तो आपको ज़्यादा मोर नंबर ऑफ डेज आपको कोल्ड आता है तो, कोल्ड कंडीशन है आपका, कोल्ड आई मीन अगेन अगेन रिपीटेडली कमिंग, देन क्या होता है, ये साइनस आपको प्रॉब्लम करता है। ये साइनस है ना, ये ज़्यादा वायरल कोल्ड आता है तो साइनस गारंटी आपको प्रॉब्लम देता है। ये साइनस का सिम्टम्स क्या है? ये साइनस का सिम्टम्स हमको, वन थिंग इज ब्लॉक नोस। ये नोस क्या होता है, समटाइम्स ब्लॉक होता है,
ये श्वास श्वास लेने की बहुत मुश्किल होता है। सो ब्लॉक नोस होता है, समटाइम्स रनिंग नोस होता है, समटाइम्स रनिंग रनिंग नोस होता है, समटाइम्स ये फेस अभी पेन होता है, अच्छा बहुत पेन भी होता है। सो समटाइम्स हेडेक आता है, समटाइम्स फीवर आता है। सो ये तरफ सिम्टम्स है इसको साइनस को। सो बट वेरी सिंपल सॉल्यूशंस है, ये साइनस को अच्छा काम करता है। तो बहुत आदमी ट्राई किया ये आकुप्रेशर टेक्निक, बहुत आदमी को फायदा मिला। ओके, आप भी नोट करो कैसा करना। आप देखता आप आपको दिखता है। देखो इधर दोनों दो पॉइंट है। देखो ये दो फिंगर को ले वो प्रेस करो, ये दोनों ये रंध्र के जस्ट दिस साइड प्रेस करो, रिलीज करो। 1 सेकेंड, देखो इधर ये पॉइंट्स है, अच्छा प्रेस करना, रिलीज करना, प्रेस करो, रिलीज करो 10 टाइम्स। ओके, लाइक दिस। उसके बाद और एक 2 पॉइंट्स है, इधर इधर 10 टाइम्स। ओके, मॉर्निंग आफ्टरनून इवनिंग। नेक्स्ट और एक 2 पॉइंट्स है इधर, लाइक दिस। ओके, ये भी 15 टाइम्स। आप ये दोनों पॉइंट को अच्छे से ऑपरेट करता है तो आपको साइनस प्रॉब्लम परमानेंटली सॉल्व होता है। इसके बाद इसके साथ ये पॉइंट्स भी प्रेस करना, कोल्ड पॉइंट्स है ना, कोल्ड पॉइंट्स आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया ना। 1 2 3 4 दोनों हैंड्स में अच्छे से 10 टाइम्स, 10 टाइम्स। ओके, सो ये भी करो। सो दिस इज द सॉल्यूशन फॉर सिंपल सॉल्यूशन फॉर योर साइनस प्रॉब्लम मेरा मित्रों। सो ये आप पालन करें। सो ये प्रोसीजर ऑफ द कोल्ड काफ साइनस को, दीज आर द सॉल्यूशंस, सिंपल आकुप्रेशर सॉल्यूशंस है मेरा मित्रों। सो आपको सभी को सुनने के धन्यवाद। नमस्कार। यस, यस मित्रों, आपको कोई भी क्वेश्चन है तो पूछ कर सकते हैं। सो देन वी विल गो टू द नेक्स्ट सेशन। कोई भी क्वेश्चन नहीं है, आपको कंप्लीट अंडरस्टैंड किया, नहीं तो वो कुछ भी नहीं अंडरस्टैंड हुआ। कंप्लीट अंडरस्टैंड होता भी क्वेश्चंस नहीं आता है, कुछ भी नहीं अंडरस्टैंड होता भी आप क्वेश्चंस नहीं आता है। राइट। यस पुष्कर जी, बोलो। यस सर। या वही वही मैं सोच रहा था कि किसी को क्वेश्चन नहीं आ रहा है, या तो ये बात सर के ऊपर से चली गई है और या फिर अच्छे से समझ गए हैं। क्योंकि ये पॉइंट बहुत छोटे से होते हैं। उसका उसका ये स्टिक होता है पॉइंट करेक्ट, प्रेस करने का। करेक्ट, ये करेक्ट, देखिए। करेक्ट। हम भी यूज करता है ये पॉइंटर है ना, सो हाँ, यूज करता है। ये करेक्ट। ये स्टिक होता है और इसके साथ में होते हैं मैग्नेट्स, हम्म। येलो मैग्नेट्स, हम्म। व्हाइट मैग्नेट्स। हम्म। एक होता है इसमें स्टार मैग्नेट। हम्म। हाँ जी। राइट, गुड गुड। तो आप और समटाइम्स आप क्लास लेना, सो थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करना ये सभी। ओके। ये बात पित्त कफ के लिए है। हम्म। इस बॉल में देखिए, है हम्म ना? हम्म। एंड रोल रोल दिस, करेक्ट। राइट। ये बहुत आइटम्स क्या होता है पुष्कर साहब, इधर जी। हमारा सेंटर में भी बहुत आकू आकुप्रेशर किट देता है, सभी को एक आकुप्रेशर किट देता है। वी सो हैव ये ऑल्सो क्या होता है, देखो एक्यूप्रेशर किट। ये हाँ देखो ये पॉइंट है ना, सी यू सी हियर, वेरी सिंपल। हेल्थ इज वेरी सिंपल, ओनली थिंग यू शुड नॉट कॉम्प्लिकेट, सी हियर, है ना आपको। या
A Press and release, press and release, press and release. Correct. Yeah. Like this. सो हम क्या करता है, ये भी करता है, देखो। All ये all रिंग्स hand. रिंग्स है ना, रिंग्स को भी Yeah. देखो लाइक दिस। ये Yes. तरफ करता है तो अब कंप्लीट मसाज होता है, मसाज होता है, सभी पॉइंट्स एक्टिवेट होता है, सभी पॉइंट्स आपके फिंगर्स में एक्टिवेट होता है। सिंपल, वेरी सिंपल, है ना। उसके बाद ये देखो, राइट, एक डब्बी है किसी जेब में, वो दियो। लाइक दिस। And this, sir, see this. Cervical. राइट, ये सर्वाइकल के लिए है। करेक्ट करेक्ट, यस, सर्वाइकल एरिया। And you also. यस यस, हम साथ है, हमारे साथ है, या फिंगर, करेक्ट All finger. करेक्ट, like this, all the things, so Yeah, many things are there। we have. We हाँ, have. तो उसके लिए ये सभी ज्ञान हम सभी को देना, ओके? आप शेयर करना, पुष्कर जी, जी। आप भी शेयर करना, सो इट विल बी इन द फ्यूचर। आप क्लासेस लेना, फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्लासेस लेना। अभी मैंने परसों वाटर कलर थेरेपी का क्लास लिया था। वेरी गुड, वेरी गुड, वंडरफुल। वाटर कलर थेरेपी आप जानते ही हैं। वाटर कलर थेरेपी, यस सर। पिरामिड की शक्ति, हाँ, दिस इज कैप एंड दिस इज जग। करेक्ट, पानी भरा, कैप लगाया, रूम टेम्परेचर में 4 घंटे पानी चार्ज, और एक एक घूंट करके इसको पीना है। करेक्ट करेक्ट, दिस इज थ्रोट चक्रा, करेक्ट, ब्लू ब्लू, दिस इज हार्ट चक्रा। यस, ग्रीन, ऑल 7 चक्रास वी हैव। 7 चक्रास, या वेरी गुड, वेरी गुड, दैट्स वंडरफुल। सो वो क्या करता है, सन एनर्जी लेता है। ये सन एनर्जी लेने के बाद ये ब्लू है ना, कलर ब्लू है ना, ये ब्लू का रिलेटेड एनर्जीज, वाइब्रेशंस को अंदर में दे सकता है। सो वो उसके साथ हम पीने होता है, हम वाटर को पीने हैं तो देन डेफिनेटली बट गेट द बेनिफिट। बट ये प्लास्टिक का है, इसको धूप में नहीं रख सकते। इसको धूप में नहीं रख सकते। करेक्ट करेक्ट, रूम धूप में टेम्परेचर रखने से प्लास्टिक का जो बैड बैक्टीरियाज हैं वो करेक्ट, इसमें आ जाएंगे पानी में। वो प्रॉब्लम होता है। उसके लिए हाँ, इधर इट शुड बी ग्लास, ग्लास इफ तो पॉसिबल, मैंने ग्लास। बताया था, मैंने सिंपल एक चीज बताई थी। मैंने कहा आप कोई भी कांच की एक बोतल ले लो, कांच की बोतल पे एक रेड, अगर आपको रूट चक्र के लिए चाहिए तो रेड कलर का पेपर पेपर डालो, करेक्ट या पन्नी आती है रेड कलर की, उसको उस पे लपेट करके धूप में रख दो। करेक्ट, तो रेड की जो एनर्जी आएगी तो वो यस, रूट चक्र का हो गया। फूड चक्र है, करेक्ट, यस। हाँ, तो मैंने हम भी देखो, सोल्यूशन। हम क्या करता है, ये यूज करता है, ओके। ये हाँ, देखो, ये क्या करता है, थोड़ा एज यू सेड नो, लाइक गुड। I fill the water and then keep in the sun for 2-3 hours. Okay, it will receive all the energy. Then I will use it. This water throughout the day I will use it. मिनिमम 3 आवर्स, Correct. मिनिमम 3 आवर्स। 3 hours. Yes. I जी, do this. So these are blue. Blue is the wonderful energy on this Earth planet. Blue, बिल्कुल। blue amazing, amazing color है हमारा धरती पर, अमेजिंग कलर है। ओके, जी, यस, ओके जी। सो इधर मास्टर्स, हम आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा कम्युनिकेशन चाहिए। कौन कौन आप नंबर देता है तो भी हमको इधर
थोड़ा यूज होता है। ओके, सभी एवरीडे व्हाट आर द कॉन्सेप्ट्स विच आर गोइंग ऑन हियर। सो हम सभी अंडरस्टैंड कर सकते हैं ना। उसके लिए आप कौन कौन कम्युनिकेशन अच्छा रखने के। और एक बात, एक हड़ताल प्रोग्राम भी चलता है दिसंबर 21 से 31। हमारा स्टॉल भी है उधर, ये प्रांगण में। हड़ताल ध्यान महायाग। ओके, उधर हमारा स्टॉल भी है। कोई भी आप कोई भी आता है तो उधर, आई थिंक सुमित्रा मैडम इज गोइंग टू बी देयर इन आवर स्टॉल फॉर सम डेज। ओके, सेम में सेम टाइप लाइक आप कौन कौन सेवा करने के आपको कोशिश करता है, डेफिनेटली यू कैन कम देयर। आपका नेम भी दे सकता है। सो उसके साथ हम रेगुलर रेगुलर इंटरेक्शन करने के लिए हमको 3 to 4 मास्टर चाहिए इधर, हिंदी से, हिंदी चैनल से। ओके, सो आप सभी नंबर्स ये मैसेज में डालो। सो गीता मैडम हमको हमको देता है। ओके, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी टू कम्युनिकेट प्रॉपरली। ओके, नंबर 1। और एक बात, इधर ये हिंदी कार्यक्रम को जनवरी से 365 डेज कार्यक्रम को कन्वर्ट होता है अभी। 365 डेज का कार्यक्रम मीन्स क्या है? दैट मीन्स विदाउट ब्रेक। जनवरी 1 शुरू होता है, जनवरी 1 2025, 31 दिसंबर 2025 फिनिश होता है वो कार्यक्रम। उसमें क्या क्या है? उसमें ध्यान, ज्ञान, आरोग्य, आहार, चिकित्सा, ऑल ट्रीटमेंट्स, मुद्रा मुद्रा थेरेपी, राइट, मूत्र थेरेपी, ऑल दिस वाकुप्रेशर, मर्म थेरेपी, होलिस्टिक लाइफस्टाइल, उसके साथ होम रेमेडीज आपको सभी टीच कर सकता है। तो दिस इज द प्रोग्राम गोइंग टू बी वंडरफुल प्रोग्राम। आप बहुत प्रचार करना है ये प्रोग्राम को। इधर देखो, 38 मास्टर्स है। इतना अच्छा ज्ञान को 38 नहीं है, 380 पीपल चाहिए इधर। 380 पीपल चाहिए इधर। 38 क्या, 38 पीपल को हम ज्ञान देता है। हम ज्यादा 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 जन को दे सकता है ना, सेम ज्ञान, सेम टाइम, है ना। उसके लिए हम मास्टर्स, हम सभी प्रचार, अच्छा प्रचार करना ये कार्यक्रम को। वो कार्यक्रम क्या है? समग्र स्वास्थ्य 365 इन हिंदी। वी आर कंप्लीटिंग इन कनाडा नाउ। अभी कंप्लीट कनाडा में कंप्लीट करता है। जनवरी 31 को कनाडा में मॉर्निंग सुबह करता है वो कार्यक्रम। 365 डेज कंप्लीट होता है अभी। आज 313th डे कंप्लीट किया, 313th डे कंप्लीट किया कनाडा में। ओके, सेम टाइप, सेम टाइप प्रोग्राम हिंदी में भी। हिंदी हिंदी में 2025 में शुरू होता है। आप सभी मास्टर्स अच्छा सपोर्ट करता है तो हम बहुत बहुत सुंदर प्रोग्राम करने के कोशिश करते हैं। ओके, सो आप दूसरा एक्सपर्ट्स भी ये प्लेटफॉर्म पर आप ले सकता है। सो अभी देखो, पुष्कर सिंह है, उसका उसका ज्ञान भी अच्छा ज्ञान है। वो मास्टर भी इधर अच्छा ज्ञान देने के चांसेस है। सेम टाइप आप बहुत विज्ञानी को इधर ले सकता है, लेके आओ। सो इधर हमारा अच्छा ज्ञान शेयर करने के चांसेस है। 365 डेज में हमको बहुत बहुत एक्सपर्ट चाहिए। हम भी ट्राई करता है। आप आपके आपके बारे में आपके साथ, सो तो ही विज्ञान होता है तो एक्सपर्ट्स है तो यू कैन इंट्रोड्यूस टू आवर 365, समग्र स्वास्थ्य 365 इन हिंदी। ओके, राइट। सो 3 to 4 मास्टर्स, गिव योर नंबर्स टू गीता मैडम। हम रेगुलर आपके साथ कम्युनिकेट करता है। हम आपको कम्युनिकेशन अच्छा है तो अच्छा अच्छा कार्यक्रम देने के चांसेस है। ओके, थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, थैंक यू, धन्यवाद, सभी को धन्यवाद। इधर परमवीर सिंह समथिंग सी राइज द हैंड, यस। सर मैं ये पता करना चाह रहा था कि जैसे हाथों में आप बता रहे हैं तो पैरों के तलवे में भी तो पॉइंट्स होते हैं जो पूरी बॉडी को मतलब जो है रिप्रेजेंट करते हैं। हेड हेड में नहीं है। हमारा दोनों ईयर का है,
दोनों ईयर, कि दोनों पाँव हाथ में, में, लेग में, लेग में है, तलवों में नीचे? हाँ लेग में है, फुट, सोल, सोल का। जी जी जी। उधर भी पॉइंट्स है। वो ओके। भी पूरी बॉडी को रिप्रेजेंट करते हैं? यस यस यस। बट आपको हैंड्स क्या होता है ना, दो हैंड्स आपको ब्रेन को नियर है। कोई भी ओके कोई भी कोई भी पॉइंट्स ब्रेन को नियर होता है तो वो अच्छा काम करता ओके। है ना? ओके। जी जी जी, ओके। यस थैंक यस यस। आपको थोड़ा ये साइंस अच्छा सीखा है तो ये ईयर्स यूज करो, ये यूज करो, अच्छे से यूज करो। यू। ये ओके। देखो, ये सुपर ब्रेन योगा है ना, सुपर ब्रेन योगा हम टीच कर सकते हैं। सुपर ब्रेन योगा, ये दोनों अच्छा इधर प्रेशर प्रेस होता है करने तो। का। यस। बट दिस इज देर इज सम सुपर ब्रेन एक्सरसाइज है। सो आपको एक बार टीच करता है, आप देन प्रैक्टिस करो। दूसरा क्लास में टीच करो। ओके। सुपर ब्रेन योगा, इट्स कॉल्ड सुपर ब्रेन योगा। यस, बोलो। ये हमारे जो कान का ये वाला हिस्सा है, हाँ जैसे हाँ, या इन दोनों को ऐसे पकड़ के, अगर हम यहां से इसको पकड़ के यहां लगाते हैं, ऐसे टच करते हैं और प्रेस करके रखते हैं, हाँ, तो इससे हमारा ध्यान और गहरा होता है। हम्म। विचार जो हमारे होते हैं वो बड़ी जल्दी कम हो जाते हैं, कम हो जाता है, करेक्ट। बहुत जल्दी कम होते करेक्ट। हैं। सी दिस, यस। दिस एंड प्रेस, प्रेस। करेक्ट। ओके। है ना? राइट। इसीलिए टीचर बचपन में कान खींचते थे? हाँ, ये ताकि नो बच्चों का वो ध्यान इधर उधर ना जाए, नो ओके। क्या ताकि होता है बच्चों का, दिस इज अ साइंटिफिक रीजन। दिस इज अ साइंटिफिक रीजन। जी क्या हाँ, होता है इधर है। आपने, सुपर ब्रेन योगा, देर इज ए सेपरेट बुक है इसमें। आई ऑलरेडी टॉट इन कन्नड़ा कंप्लीटली। देखो, ये देखो, हाउ टू होल्ड आल्सो, आई एम शोइंग यू। ओके। ये तरफ प्रैक्टिस करना। ये थंब ऊपर रहना, ये वाला डाउन रख। नीचे। ओके। एंड ये राइट हैंड लेफ्ट हैंड में रखना। ओके, नॉट लाइक दिस, यू हैव टू होल्ड लाइक दिस। देखो, देखो, ये देखो, दिस इज कॉल्ड गणेश नमस्कार। एट द सेम टाइम सुपर ब्रेन योगा। आप कितना टाइम करना, एक बार 21 टाइम्स मिनिमम। स्टैंड, सिट, सिट, स्टैंड ये करता है तो देखो इधर, या राइट राइट राइट। like this. But this is the exact way you to do. You should not do mistake. See here. ये thumb है ना, thumb ऊपर से ऊपर रहना। ये अनदर इंडेक्स फिंगर डाउन रखना, ये तरफ। ओके। दिस इज एग्जैक्ट थिंग। सो दिस इज सुपर ब्रेन होगा। इसमें क्या फायदा है, लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन दोनों एक्टिवेट होता है। और एक बात, आपको सभी चक्रांग को, अभी सभी चक्र है ना, सभी चक्र, ऑल चक्र, 7 chakras will come to the balance condition, they will activate, the proper energy flow happens. मिड ब्रेन एक्टिवेट करने की एक और एक्सरसाइज है। Okay. सी दिस, हैंड पोजीशन, Hmm. टच, Hmm. एंड राउंड राउंड राउंड, Hmm. टच अगेन, राउंड राउंड राउंड, Hmm. टच अगेन, राउंड राउंड राउंड, Correct. ऐसे करके अपने सबको वो करना है, तो इससे भी बहुत जल्दी हमारा मिड ब्रेन एक्टिवेट होता है। Every week, आप some techniques you have to share on this platform. Okay. Right. सर, मेरे पास टाइम की कमी होती है ना। नो, वट एवर द टाइम यू हैव, इधर इधर आप एनीवे क्लास को आता है ना, ये 20 मिनट्स आपको देता है। आप ये टेक्निक्स को शेयर करो, बहुत यूज होता है ये टेक्निक्स। ओके। राइट। गीता गीता। थैंक यू, कोशिश करेंगे, पूरी पूरी यस, कोशिश करेंगे। डेफिनेटली 365 चाहिए सर, 365 में सभी टीच करना। इधर कितना एक्चुअल में कितना कितना मास्टर से एक्चुअल में मैं प्राइवेट जॉब करता हूँ ना, मैं हाँ प्राइवेट जॉब करता हूँ, तो उसकी वजह से मेरे पास थोड़ा कभी कभी टाइम की कमी हो जाती है। हाँ हाँ। तो ओके। उस इधर उसके लिए, इधर कोई मास्टर पूछता है आपको, मेमोरी पॉइंट को पूछ, अच्छा मेमोरी पॉइंट है हमारा साथ। ओके। वो मेमोरी पॉइंट क्या है देखो।
मेमोरी पॉइंट है इधर, ओके, इधर भी है, इधर इधर भी है, ये दोनों मेमोरी पॉइंट है। सो वो क्या करना, आप भी का प्रैक्टिस करता है, आप आपका चिल्ड्रन बिफोर रीडिंग एनी बुक और बिफोर गोइंग टू क्लास, ओके, प्रेस करो, रिलीज करो, प्रेस करो, या करो, ईयर सेंटर, प्रेस करो, रिलीज करो, प्रेस करो, रिलीज करो, 15 टाइम्स। और एक इधर, ये 2 पॉइंट्स है मेमोरी का, अच्छा मेमोरी पॉइंट्स है। सभी सभी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपको चिल्ड्रन को बहुत बहुत हेल्प होता है ये पॉइंट्स, ओके। अभी मेरे को 22 को जाना है एक कप PLR करने के लिए। PLR, पास्ट लाइफ रिग्रेशन। ओके, वेरी गुड। उसका उसका फैमिली इशू बहुत चल रहा है, ओके। तो कंट्रोल में नहीं है कुछ भी। ओके। ಗುರುಜಿ ಸೋಮಚಂದ್ ಮಥುರಾ ಅಂತ ಒಬ್ರು ಇದಾರೆ, ಅವ್ರಿಗೆ ಪಿರಮಿಡ್ ಚೇರ್ ಮಾಡಿಸ್ಕೋಬೇಕಂತೆ. ಸೊ ಅವರು ಮೆಜರ್ಮೆಂಟ್ ಯಾವ ತರ ತಗೋಬೇಕು, ನಾವು ಅಲ್ಲೇ ಅವ್ರು ಇದಾರಲ್ಲ ಅದೇ ಅಲ್ಲೇ ಮಾಡಿಸ್ಕೋಬಹುದಾ ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. सोमचंद जी आप हैंड रेस अनम्यूट कीजिए. हो गया। हाँ हो गया. मेरे को ना और पिरामिड बनाना है। बोलिए. फास्ट फास्ट सर टाइम मेरे को पिरामिड ऑलरेडी। बनाना है, 2x2 का साइज हो तो उसकी ऊंचाई कितनी चाहिए, हाइट कितनी चाहिए? सर वो एक बात करो, आप गीता मैडम को फोन करो। हाँ, अभी क्या होता है टाइम। ಮಾಡಿದ್ರು ಅವರು. हाँ, ನಾನು ಹೇಳಿದೆ ಗುರುಜಿಗೆ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಫೋನ್ ಮಾಡಿ ಅಂತ. ಅವರು ಹೈಟ್ ಎಷ್ಟು ಇರ್ಬೇಕು ಮತ್ ಸೈಜ್ ಎಷ್ಟು ಇರ್ಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು. ಯಾವ್ದಕ್ಕಮ್ಮ? ಚೇರ್ ಪಿರಮಿಡ್. ಚೇರ್ ಪಿರಮಿಡ್ ನಮ್ಮ ಹತ್ರ ಇದೆಲ್ಲ, ತಗೋಬೋದಲ್ಲ, ಅವರೇ ಮಾಡ್ಕೋತಾರಂತ. ಅಲ್ಲ ಅವ್ರ ಅಲ್ಲೇದಲ್ಲೇ ಮಾಡ್ಕೊಂತಾರೆ. ಸೈಜ್ ಅದೆಲ್ಲ ಹೇಳ್ಬೋದಾ? ಅದೆಲ್ಲ ಅದೆಲ್ಲ ಹೇಳ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಅದು ದೊಡ್ಡ ಸೈನ್ಸ್, ಅದು ಅಷ್ಟು ಈಜಿ ಅಲ್ಲ. ಹೌದಾ? ಅಷ್ಟು ಈಜಿ ಹೇಳಕ್ ಆಗತ್ತ ಅದು, ಹ್ಮ್. ದೊಡ್ಡ ಸೈನ್ಸ್ ಅದು. ಅದೆಲ್ಲ सर ये तो ऐसे चला गया ऊपर से। तो कुछ भी समझ समझ में में आया? नहीं आया, कुछ भी समझ में नहीं आया। इधर सोमचंद समझ नहीं आया। सोमचंद जी पूछता है, वो पिरामिड आप वो बनाता है, पिरामिड कैसा बन सकता है पिरामिड को। हम बोलता है पिरामिड बनने के वो साइंस है, तो ये साइंस है, ये साइंस फर्स्ट मालूम होना, समझ को ना, उसके बाद ट्राई करो। सो आज ये सेशन में ये साइज ही पूछा है जी। टू थ्री इनको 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 एक्चुअली में चाहिए चेयर पिरामिड। या चेयर पिरामिड हमारा पास रेडी है, बट ऐसे वो ऐसे चेयर में बैठ करके ताकि ये ध्यान कर सकें, यस, हम्म. वो है ना, और वो कम से कम हाइट में रहे। यस यस, हाँ। हमारा पास सभी पिरामिड्स है। अरे ये 5-6 पिरामिड बुक ऊपर में है पिरामिड। सो डाउन में ये सीट भी है, कुशन भी है, आप जस्ट बैठ कर सकता है। ऊपर में पिरामिड पिरामिड नॉर्मल पिरामिड है, मरकाबा पिरामिड है हमारा पास, ओके। तो आपको सर मैं बना कब तो बोलिए. सर मैं बना तो दूंगा, उसके साइज का पता हो। वो कह रहे हैं कि हम बना तो लेंगे लेकिन साइज बता दीजिए क्या साइज का होना चाहिए। साइज बता नहीं 2x2 का सकते बना हैं तो उसकी गुरुजी. मतलब हाइट कितनी? वो सेपरेट क्लास है, सेपरेट क्लास ले। ऐसे बता नहीं सकते वो साइज साइंस होता है उसका. ओ ऐसे वीडियो में नहीं बता सकते, कह रहे हैं गुरुजी. करेक्ट। सर चंचल जी, बोलो जी, चंचल जी बात करो। राधे राधे सर. यस। जी सर. सो आपका एक्सपीरियंस कैसा है, आप आज का क्लास? सर आज का क्लास बहुत अच्छा था. एक्चुअली मैंने ज्यादा नहीं सुना, मेरा हाँ, इस समय थोड़ा सा डिनर का टाइम रहता है. ओके ओके, फाइन। बाकी क्लास बहुत अच्छा सर. मेडिटेशन बहुत अच्छा ध्यान लग रहा है. स्टार्टिंग में जब सबसे पहले मुझे लगा कि
ऐसे ही है सब, बेकार बनाया, मतलब ऐसे ही कर रहे हैं, फ्रॉड सा है। लेकिन जब मैंने फर्स्ट टाइम किया, सेकंड टाइम किया, मुझे इंटरेस्ट नहीं आता था। अब धीरे धीरे मुझे, मतलब मैं मॉर्निंग से लेकर और 9 o'clock तक का इतना इंतजार करती हूँ। मैं सर बताऊं तो मैं कहीं फंक्शंस में भी नहीं जाती। मुझे लगता है कि मेरा ध्यान रह जाएगा और मेरी क्लास रह जाएगी। इतनी अच्छी फैमिली मुझे मिली है। वेरी ग्रेट, वेरी ग्रेट, वेरी गुड। आप 365 में अच्छा भाग करना, अच्छा पार्टिसिपेट करना। 365 इज गोइंग टू स्टार्ट, ओके। जी सर। आप सभी यू ऑल हैव टू कम फॉरवर्ड एंड गिव योर हैंड सपोर्ट, लाइक एनी डॉक्यूमेंटेशन, टीचिंग कर सकते हैं आपको। आप भी ज्ञान दे सकता है। सो एवरी यू मस्ट ऑल बी रेडी, अदरवाइज 365 इज नॉट पॉसिबल, ओके। राइट। तो 365 डेज एग्जैक्टली। में सभी कोई मास्टर नहीं आया। हम क्या जी। करना, हम स्वाध्याय करना, वो कंटिन्यू करना। हम, यस सर। यस, वी अवरसेल्फ बुक्स बुक्स दे सकता है, अच्छा बुक्स है। उसके लिए आप करताल आता है अभी। आई विल डेफिनेटली डू इट सर। हाँ, like that we should do. So if you take good books, no, there are very very good number of books written by Patriji. Patriji जी। have written around 60 books. Okay. All books are small small concepts, very great concepts and small concepts. So वो यस सर। एक कॉन्सेप्ट आप लेता है, तो फॉर నేను एग्जांपल ఏడు పక్కన చదివినాడు साउंड साउंड आता है। सो एक एक कॉन्सेप्ट है। सो एक एक नवरत्नास, ओके, नवविध धर्मास, राइट। अहिंसो परमो धर्म, श्वास विज्ञान ज्योति, राइट। देर आर सो मेनी बुक्स, ऑल दिस, सेत विज्ञान, राइट। So the Sankalpa Shakti, like these books, many many books are there. हम आध्यात्म विज्ञान शास्त्र, आध्यात्म विज्ञान शास्त्र, like this, so many books are there. So हम सभी मास्टर्स मिल करके ये 365 डेज को सक्सेस करना। बिल्कुल सक्सेस करेंगे सर। यस, ग्रेट ग्रेट, क्लैप्स आपको। थैंक यू सर, थैंक्स। ग्रेट, ओके, शिया थैंक यू। शिया जी कुछ पूछ रही हैं। हम्म। मैसेज आया उनका अभी एक, शिया जी का। प्रिया जी का क्या मैसेज है? मेरा सोल्यूशन करके कुछ लिखा था उन्होंने। प्लीज टेल द सॉल्यूशन। ऑलरेडी मेमोरी पॉइंट वो पूछा, हम मेमोरी पॉइंट बोल दिया ना, मेमोरी पॉइंट बोल दिया ऑलरेडी। सो आफ्टरवर्ड्स आई डोंट नो व्हाट इज दैट अदर पॉइंट। ओके। गीता जी ने हैंड रेज किया सर। अरुणा गीता। अरुणा। नमस्कार सर। ये सर नजी बोलिए। जैसे आज सर ने वो साइनस प्रॉब्लम या सर्दी से रिलेटेड जो प्रॉब्लम थी उसके बारे में बताया। मुझे ना सर ये वाले रीजन में, जैसे कभी सर्दी हो या ना हो, पर एक अजीब सा ऐसा झटका सा महसूस होता है। एक ऐसा दर्द सा फील होता है, तो उसका रीजन क्या होगा या ऐसा क्यों होता होगा? यस मैम, क्योंकि इसकी बोलो जी। जो अपना ये ब्रेन, जो नेज अपना ये नोज के ऊपर जस्ट यहाँ पे, ये थर्ड हम्म। आई। वाली, थर्ड हाँ, आई। थर्ड आई। फोर हेड वाला जो रीजन रहता है यहाँ पे, मुझे कभी कभी ऐसे जैसे सिलक मारता है बोलते हैं, या थोड़ा सा ऐसे जैसे करंट लगा, इस हम्म। टाइप से यहाँ पे ऐसा होता है। और जैसे हम्म। कभी जैसे ये जो नेजल पोर्शन है, इससे जैसे ऊपर अपनी सांस जा रही है, वो एकदम कोल्ड सी फील हम्म। होती है, और फिर वहां पे ऐसा फील होता है। सो क्या क्यों, किधर, आई मीन विच टाइम इट विल हैपन, जनरली मेडिटेशन में और नहीं, जनरल आफ्टर कभी मेडिटेशन? भी होता है सर ऐसा, कभी ऐसा नहीं कि सर्दी हुई है तब हो रहा है या ऐसा, वो कभी भी होता ओके, है। ओके, ओके, सर्दी सर्दी होने के टाइम है? नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, सर्दी हो या ना हो तो भी मुझे यहाँ पर ऐसा रहता है। ओपनली ऐसा होता है।
ओके ओके, फाइन फाइन। सो आपको क्या होता है इधर, सो ये चैनल है ना, ये स्पेशली ये पॉइंट, ये सर पीनियल ग्लैंड का पॉइंट, पीनियल ग्लैंड ओके का सर थोड़ा चक्र। ओके, आपको कोई भी शक्ति प्रसार होता है तो इधर से प्रसार होता है, बट ओके ये शक्ति प्रसार हो जाए तो धीरे धीरे ये पॉइंट भी एक्टिवेट होता है, तो आपको थर्ड आई एक्टिवेशन होता है। ओके, सो बट आपको कोई भी फिजियोलॉजिकल कंडीशन है तो फिजियोलॉजिकल कंडीशन है तो कंटिन्यूस पेन आता है तो आपको फिजिकल प्रॉब्लम होता है। जो ओके फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा आता है ओके जाता है, मीन्स जस्ट यस लीव सर इट, फॉरगेट इट, डोंट टेक एनी टेंशन और डोंट पुट अटेंशन देयर। ओके, ओके ये सर क्या होता है हमारा, हम ध्यान ध्यान ज्यादा करता है तो ये एनर्जी हम्म एनर्जी पैसेज होता है, ये एनर्जी चलता है। सो बिकॉज श्वास भी एनर्जी है ना, श्वास भी प्राणवायु है। हम्म श्वास लेने के टाइम ये प्राण शक्ति हम्म, आता है जाता है, उसके लिए देर आर चांसेस टू फील दैट एनर्जी टू फील हियर। ओके, बट ओके बियॉन्ड दैट इफ यू हैव मोर पेन, मोर सम फिजिकल प्रॉब्लम है तो भी आप वरी करना, टेंशन लेना, अदरवाइज ओके नॉट रिक्वायर्ड, जस्ट लीव इट। ओके ओके, थैंक यू ओके या ओके। सो मैडम जी, सुमित्रा जी, मैडम जी, यस सर। आप हेलो। ध्यान ध्यान प्रैक्टिस हेलो। होता है। सर नम्रता मिश्रा जी ज्वाइन कर लिए वो। हाँ, ओके। सो एक 10 मिनट्स 10-15 मिनट ध्यान करो, बाद में सब्जेक्ट स्टार्ट करो, है ना। ओके सर। सो आपको होस्ट करता है, हम लीव करता जी है, सर। आपको होस्ट करता है। जी। ओके, राइट। सो नम्रता जी, हेलो। यस नम्रता जी अभी एक मिनट होल्ड कीजिए आप। नम्रता जी अभी आप किधर, नम्रता जी को होस्ट करना ना। होस्ट। यस सर। आई थिंक शी इज नॉट हियर, आई थिंक। नो सर यस हियर। हाँ, ओके, होस्ट करता है उस, यस। आपको होस्ट करता है। ओके, जी सर। या कौशल्या जी बोलो, आई थिंक यू आर आस्किंग सम क्वेश्चन, हेलो। या पूछो। जी कौशल्या जी नम- बोलिए। सर, आज के लिए तो कोई क्वेश्चन नहीं है, लेकिन 2 दिन पहले वो जो सर ने पिरामिड वाले बोटल्स बताए थे उनका डिटेल ग्रुप में डालने को बोला था, लेकिन शायद मुझे मिला नहीं, उसका ही थोड़ा क्वेरी था। ये सॉरी कौशल्या जी अभी आफ्टर सेशन के बाद में आपको ये सब दे दिया जाएगा। अभी सेशन जो जी नम्रता मिश्रा जी हमारे बीच आ चुकी हैं, तो अब जी आगे जी का जो कल जीवात्मा जगत के नियम जो था आज वो आगे जी उसको कंटिन्यू करेंगी। उसके बाद में जो सवाल होगा उसका जवाब दिया जाएगा प्लीज। जी। नम्रता, नम्रता जी तो अब नमस्कार। हम नम्रता। यस, राइट, ओके जी, कंटिन्यू करो। राइट, नमस्कार सर, व्यवस्था बहुत बहुत नमस्कार। धन्यवाद। आज आपने जो एक्टिव प्रेशर के पॉइंट्स बताए उसको मैंने भी उस ज्ञान को धारण किया, उसके लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू एंड यस, डीप थैंक, ग्रैटिट्यूड, यस, डीप थैंक यू, ग्रैटिट्यूड टू यू। थैंक यू सो मच। यस।